अस्सलाम व्यूअर्स, कैसे उम्मीद सब ठीक होगा, सब खैर से हो गए। अल्लाह सब को खैर से रखे। फार्म पे आए हुए हैं। आज देखें बारिश के बाद कितनी धूप निकली हुई है, खूबसूरत धूप जो है। और जो आसमान जो है इस टाइम बिल्कुल नीला लग रहा है, बिल्कुल खूबसूरत, जैसे खूबसूरत रंगत जो होती है ब्लू कलर की, वैसा लग रहा है। तो एक चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ, पहले ये देख लें। ये देखें हमारे भाई की बेटी जो हमारी भतीजी है, वो कैसे भाग रही है, देखे रो बाग में। चाचू आराम से, ओए आराम से। देखें वो कैसे भाग रही है बाग में। देख, हाँ बच बच, आगे चलो चलो, कश्ती पे सैर करेंगे आज, कश्ती पे चलो। ये देखें हम आ गए, कश्ती पे बैठे हुए हैं। तो कश्ती में सब पानी भर गया था बारिश की वजह से, तो जो साफ़ किया अभी हमने। कश्ती में आके बैठे हुए हैं। इधर देखें, इधर देखें, ये दादा पोती दोनों कश्ती में बैठे हुए हैं, सो रहे थे रेस्ट कर रहे हैं यहाँ पे। ये देखें, इधर देखो पीछा, चाचू इधर देखो, चाचू इधर देखो, इधर चाचा को देखो। चाचू इधर देखो, इधर देखो चाचू, इधर देखो। बूट देखो, बूट कहाँ है, बूट आपका बूट, दादा का बूट कहाँ है, दादा का बूट कहाँ है, पड़ा हुआ है। हाँ, अब देखें कि किस तरह ये सिस्टम बना हुआ है। देखें कितनी खूबसूरत जगह लग रही है। देखें कितने हरे भरे आम लग रहे हैं, हरे भरे। देखें किस तरह ये सारा क्या कहते हैं, दरख्तों की वजह से होता है कि स्मोक ख़त्म हो जाती है। बारिश की वजह भी है, दूसरा ये दरख्तों की वजह से भी है। देखें खूबसूरत जगह लग रही है। और ये देखें सबसे बेस्ट व्यू पॉइंट जो हम देखते हैं कि बलूचिस्तान जाके देखते हैं, या गिलगित बल्तिस्तान, स्कर्दू, मरी, या यूबिया, एबटाबाद, ऐसे जगहों पे जाके देखते हैं। ऐसे खूबसूरत जो व्यूज़ होते हैं, ज़ियारतों में जाके देखते हैं, फॉर्मरों में जाके देखते हैं, कितना खूबसूरत नज़र होता है। ये भी उनमें से अच्छा व्यू पॉइंट। आप पीछे देख सकते हैं, सीनरी जो आ रही है पीछे, शाह साहब के पीछे देखें, इतनी खूबसूरत सीनरी आ रही है। देखें, और हम सुकून से दरमियान में बैठे हुए हैं, पानी के दरमियान में बैठे हुए हैं, तैर रहे हैं। इस तरह किस तरह खूबसूरत सिस्टम बना हुआ है। देखें, तो इस तरह सिस्टम बनाया आपको। आप ये तो स्मोक का ख़त्म होगा, जैसे लोग कहते हैं स्मोक तो वैसे हमारे लिए तो ठीक है, हमें तो मसला नहीं होता स्मोक से, लेकिन वैसे स्मोक इससे ख़त्म होती है। फोग जो माहौलियाती आलूदगी ख़त्म करती है, जो फोग होती है, स्मोक भी फोग भी जब मिक्स होती है, जो ये माहौलियाती आलूदगी ख़त्म करती है। तो ये इससे स्मोक भी ख़त्म होगी। देखें, अस्सलाम वालेकुम। ये आप देख रहे हैं इस सिस्टम को, इस माहौल को, कैसा इतना खूबसूरत माहौल बना हुआ है। ये बारिश की वजह से, इस स्मोक की वजह से कितना खूबसूरत बाग लग रहा है, कितना सेहतमंद लग रहा है। ये इसलिए, जिस तरह बाग सेहतमंद है, अगर आप बाग लगाएंगे आप भी इस तरह सेहतमंद हो जाएंगे। पहले ज़िंदगी में फोकस है सेहत। अगर सेहत है तो पैसा है। लेकिन हम क्या करें, क्या हमारा असूल है? हम समूह के पीछे पड़े पड़े गरीबों के बट्ठों को बंद करा दिया, उनको गिरा दिया। कभी हमने सोचा ये सिगरेट वाले खोखे हैं, इनको गिरा दें, ये पान वाले खोखे हैं, इनको गिरा दें, या शराब के इवन बड़े बड़े ठेकेदारों के होटलों में पड़ी है, उनको गिरा दें? कभी ये बात सोची है हमने? जो इंसानियत को जहर की नांग की तरह, सांप की तरह डस रही है। चलो सांप साल 2 साल 10 साल 20 साल बाद नज़र आता है, ये तो रोज़ाना ये बड़े बड़े सांप रोज़ाना पी कर नज़र आते हैं, टहल रहे होते हैं। ये देखो ना, शराबी जब शराब पीता है तो वो सड़क के किनारे किनारे चलता है, दरमियान में इसलिए नहीं चलता, कहीं इतना उसे होश होता है कि कोई ट्रैफिक, कोई चीज़ मुझे उछल न दे, वो इसलिए किनारे किनारे चलता है। वो जैसे सांप
झोड़ रहा होता है, ऐसे ऐसे कर रहा होता है, ऐसे वो भी ऐसे ऐसे कर रहा होता है। ये एक छोटी सी बात मैं भूल गया, मैं आपको बता दूं, क्या सिगरेट की डब्बी पर लिखा हुआ नहीं है कैंसर? क्या पान मसाला खाने से दांत का कैंसर नहीं हो सकता? ये सब चीज़ें जब हमें मालूम है तो हम कैंसर का अस्पताल बना रहे हैं, दूसरे इलाजों के लिए भाग रहे हैं। क्या हम इन चीज़ों को ख़त्म नहीं कर सकते? जड़ से सिगरेट होगी, पान मसाला होगी, शराब, ये ख़त्म कर दें। ज़रूरी है ये चीज़ें बाकी रह जाएगी। तो यही मैं बता रहा था आपको। अपने टॉपिक की तरफ आते हैं कि जैसे सड़क पर शराबी जैसे सांप लहरा ऐसे कर रहा होता है, ऐसे कर रहा होता है, आखिरकार वो बेहोश तो होता है, पागल तो होता है, होश में तो होता नहीं है, वो कहीं गिर जाता है। खास कर गर्मी में जब वो गिरता है, वो अपना सड़क के साथ साथ एक गंदी नाली होती है, वो कुछ झाड़ियाँ होती हैं, उसके साथ कुछ छाँव होती है, उस पर ये पानी की नमी होती है, उस गंदी नाली की पानी की नमी होती है, जहाँ पर ये सरकार कुत्ता और कुत्ती बैठते हैं। वो शहर से गंद खा कर वहाँ आकर रेस्ट करते हैं, ये शराबी वहाँ पड़ा होता है, इससे होश नहीं होता। वो कुत्ता जब उसके नज़दीक आता है, कुत्ती कहती है शिकार आ गया, कुत्ता जब उसके नज़दीक आता है, देखता है, जब कुत्ते की आदत है पहले शिकार को सूंघना, जब कुत्ता सूंघा तो वो उसमें शराब की बू थी। उसने कहा तो ये शराब ही है, इसको क्या खाना है, इसमें इतनी जहर है कि मेरे से ज़्यादा जहर है इसमें। तो कुत्ते से भी ज़्यादा जहर इन नशाइयों में होती है। अगर आप ऐसी सोच अपनाएंगे, आप दिल से काम करेंगे, ये जितनी पॉजिटिव सोच है, जितनी नेक सोचें हैं, वो आपके अंदर खुद ब खुद आ जाएंगी। जैसे हम बैठे हैं, हमारी पोती खेल रही है, सोई हुई है, इस तरह जो लोग नेगेटिव सोचते हैं, अगर ऐसा सिस्टम बनाए तो मेरा ख्याल है ये सब नशे, शराब, पान मसाला, सिगरेट, ये सब ख़त्म हो जाएगी। हमेशा छोटी बुराई से बड़ी बुराई बनती है। सिगरेट कहते हैं छोटा नशा यार, छोड़ो, हम रोकते हैं, कहते हैं यार सिगरेट वाले को रोक रहे हो, ये जानी को नहीं रोकते, ये शराबी को आप नहीं रोकते, ये क्या है? इससे सिगरेट से इससे और भी नशा है। जो लोग सुस्त, काहल, निकम्मे होते हैं, सारा दिन होल्डों पर बैठे रहते हैं, अपनी जायदादें जो उनकी शहर कॉलोनी में वो बेच कर खा रहे होते हैं, कोई घर का अता पता नहीं होता, वो और नशा है। इससे और बड़ा नशा वो है ताकत का नशा, इक़्तिदार का नशा, ताकत का। हमारे हुक्मरानों को भी ऐसा नशा आ गया, वो भी बेहोश हुए हैं। क्योंकि जब आदमी कभी, ये एक बात आप ध्यान में रखें, कभी जो होश में होगा वो सिगरेट भी नहीं पिएगा, पान मसाला नहीं खाएगा, शराब भी नहीं पिएगा। जो होश में होगा, जो बेहोश होगा, वही ये चीज़ें, ये काम वही करेगा। ये नशा बेहोश लोग करते हैं। इस नशे से जब सुस्त लोग, काहल लोग, वो दूसरे नंबर पर आते हैं। पहले नंबर पर ये इक़्तिदार का नशा, ताकत का नशा, ये इक़्तिदार का नशा, ये ताकत का नशा, इसने क्या काम किया? अगर आप लोगों से कुछ काम नहीं हो सकता, पहले झूठ के ट्रक, फिर गालियों के ट्रक, फिर स्मोक के ट्रक आवाम तक पहुंचाना शुरू कर दिए। पहले दिन आप ये सोचते हम बड़े शहरों को महदूद करते, हम साइकिलिंग को फ़रोग़ देते, हम रिंग रोड बनाते, हमारी कारें बैर बैर से गुजरती, अंदर शहर में सारा साइकिलिंग का निज़ाम होता, छोटे शहर होते,
درخت نہ کٹواتے، جنگلات بڑھاتے، باغات بڑھاتے، کیا آج یہ ہسپتال ہوتے؟ ہسپتال ویران ہوتے؟ کیا یہ ڈرگ مافیا ہوتے؟ یہ ادویات والے پتہ نہیں ہزاروں ہاں کمپنیاں نکل آئیں، ہر کمپنی والے بھاگ رہے ہیں، 2 نمبر 3 نمبر 100 نمبر دوائی بیچ رہے ہیں، یہ ہوتے؟ الٹا ہماری قوت مدافعت، ول پاور وہ چھین رہے ہیں۔ آپ اس طرف آئیں، اس سسٹم کی طرف آئیں، دیکھیں یہ کیسا بہترین آپ محفوظ ہے۔ آپ کو ایک بات آپ کی سمجھ میں آ جائے گی، باغ لگانا سب سے بڑا صدقہ جاریہ ہے۔ باغ لگانا ایسے ہے جیسے باغ، آم کا باغ جیسے بادشاہ ہے، انسان کو بھی سچائی اور ایمانداری کا بادشاہ بنا دیتا ہے، اور ہر جگہ آدمی وہ آ جا سکتا ہے، اسے کوئی ٹینشن کوئی پریشانی نہیں ہوتی۔ اس کا ہمارا عام اس سال اگر 10 کریٹ دیتا ہے، پر سال اگلے سال 15 کریٹ دے گا۔ اگر اس کی لکڑی اس سال 1000 کی ہے، اگلے سال 1500 کی ہوگی۔ یہ اگر آپ 1000 درخت لگا دیں گے تو آپ اندازہ کریں آپ کا کتنا پیسہ بڑھتا ہے۔ ساتھ ہی نرسری چل رہی ہے، ساتھ ہی نیبو چل رہے ہیں، کروڑوں روپے کے یہ ہمارا سسٹم ہے۔ آپ دیکھیں، میں ایسے سمجھ لو ایک بادشاہ ہوں، جہاں جاؤں، اسلام آباد بیٹھ رہا ہوں، میرے پیسے میری انکم خود بخود بڑھ رہی ہے، لیکن ہم ان جنگلی شہروں سے، ان ویشیوں سے، ان غلیظ شہروں سے جو دنیا کے نمبر 1 نقشے پر، دنیا کے نقشے پر 1 نمبر پر آ رہے ہیں، ان سے ہمیں ڈر لگتا ہے، اپنی حیثیت نہیں بنا سکتے۔ ہم آرام سے سکون سے گھر بیٹھے ہیں۔ میرا بار بار یہی میسج ہے، پاکستان کو سرسبز بناؤ، دنیا کو سرسبز۔ پاکستان جب بنے گا، انڈیا بنے گا، انڈیا بنے گا، برصغیر بنے گا، ہم ساحل بنیں گے، سب لوگ بنیں گے۔ اس فین پر کام کرو، باغات لاؤ، درخت لگاؤ، تاکہ اس ڈاکٹروں سے، ان ہسپتالوں سے، ان ادویات سے بچ جاؤ اور اپنی ول پاور بڑھاؤ۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں سب لوگوں کو اس وین پر چلنے کی توفیق عطا کرے، آمین۔ جیسا بھی آپ نے دیکھا سنا، کوشش کریں کہ شاہ صاحب جیسے باتیں کر رہے ہیں وہ اس لیے کر رہے ہیں، صرف اپنے باغ کی مشہوری کے لیے صرف نہیں کر رہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ لوگ جو اب ہم سیاستدانوں کو دیتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، قربان کو گالیاں دیتے ہیں، گورنمنٹ کو گالیاں دیتے ہیں، بھائی ان کو بنایا کس نے ہے؟ ہم نے بنایا بھائی۔ یہ ہمارا ہی جو مقافات عمل ہم پہ ٹوٹ رہا ہے، جو ہمارا کردار ہے وہ ہم پہ ٹوٹ رہے ہیں۔ ہم دوسروں کو گالیاں دیتے ہیں، ہم دوسروں کا کردار اٹھا لیتے ہیں، دوسروں کو دیتے ہیں، ہم اپنی غلطی کبھی نہیں دیکھتے۔ ہماری جو غلطی ہے وہ ہم کبھی نہیں دیکھتے۔ ہماری غلطی یہی ہے کہ ہم نے ان کو بٹھایا ہے، ہم نے اقتدار بٹھایا، ہم نے ہی گورنمنٹ کے جو ادارے ہوتے ہیں وہاں پہ رشوت خوروں کو بٹھایا ہوا ہے۔ یہ سارا کچھ کون کر رہا ہے؟ یہ ہم خود ہی کر رہے ہیں، کوئی اور نہیں کر رہا۔ اب میرا جو خود کا جو بتا رہا ہوں بات، کہ مجھے گورنمنٹ جاب سے اتنی نفرت ہو چکی ہے کہ میں دلی کا تک گورنمنٹ جاب لگے میری، کیونکہ اب حالانکہ سفارش میرے پاس بڑی تقریب سفارش تھی، شاہ صاحب کروا سکتے تھے، بڑی سیٹیں آتی تھی تو تب بھی کروا سکتے تھے، لیکن جو گورنمنٹ جاب سے اس وجہ سے مجھے نفرت ہوگی کہ حرام جو سفارش ہوتی ہے، جو حرام کا پیسہ ہوتا ہے، اس کیا فائدہ ہوگا؟ اس کا سارا گناہ ہوگا، تو اس کے بعد میری اولاد بھی حرامی ہوگی اس طرح کی۔ اس لیے اس کام سے اچھا ہے کہ آپ خود سدھرو، خود کو تبدیل کرو۔ اب ہمارا کسی سرکار سے کوئی تعلق نہیں، ہم اپنا کام کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں، ہم سرکار کا پورا کام ٹیکس دیتے ہیں، سب کچھ دے کے بس سیٹ ہو جاتے ہیں، کبھی گالی دی، کبھی کچھ نہیں کہتے۔ کیوں؟ سرکار کا سے ہمیں کوئی توقع نہیں ہے، تو ابھی کوئی توقع نہ رکھیں، اپنی آپ کام کریں، انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ تو یہ ویڈیو یہیں تک ملتا ہے، اگلی ویڈیو میں بس اب بنے رہے گا۔ اسٹینڈ ود ایران فلسطین، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔